क्या तुम जानते हो ब्रह्मांड बनने से पहले क्या था? ना धरती, ना आसमान, सिर्फ एक कंपन, एक ऊर्जा, एक ध्वनि। ऋषियों ने उसे कहा ओम। न शब्द, न भाषा, बल्कि सृष्टि की पहली गूंज। ए जन्म, यू जीवन, एम परिवर्तन, और इन तीनों के बाद जो मौन है वही है अनंत शांति। जब तुम आंखें बंद कर धीरे से ओम बोलते हो, तुम्हारी सांस, दिमाग, दिल सब एक लय में आ जाते हैं। ये पूजा नहीं, ये जुड़ाव है तुम्हारा ब्रह्मांड से।